नमस्कार, क्विक इंडिया चैनल में आपका स्वागत है। आज के इस वीडियो में हम आपको बताने वाले हैं कि व्हाट्सएप नोटिफिकेशन का साउंड प्रॉब्लम कैसे ठीक करते हैं। तो इस वीडियो को देखते रहिए। तो चलिए शुरू करते हैं। अगर आपके व्हाट्सएप से कोई भी नोटिफिकेशन आता है, उसका साउंड पता नहीं चल रहा है, कोई भी मैसेज आता है तो उसका आपको नोटिफिकेशन नहीं आता है, तो इस प्रॉब्लम को ठीक करने के लिए आपको क्या करना है कि सबसे पहले आपको अपने फ़ोन में व्हाट्सएप को ओपन करना है। ओपन करने के बाद ऊपर में आपको 3 डॉट का ऑप्शन मिलेगा। अब आपको यहाँ पे क्लिक करना है और नीचे में आपको सेटिंग्स का ऑप्शन दिखेगा। अब आपको यहाँ पे जाना है और नीचे में आपको एक नोटिफिकेशंस का ऑप्शन मिलेगा। अब आपको यहाँ पे क्लिक करना है। उसके बाद ऊपर में आपको एक 3 डॉट का ऑप्शन मिलेगा। आपको यहाँ पे क्लिक करना है और आपको क्या करना है कि रीसेट नोटिफिकेशन सेटिंग्स पे आपको क्लिक करना है और यहाँ से आपको रीसेट पे क्लिक कर देना है। इतना करने के बाद आपको व्हाट्सएप को रिसेंट से हटा देना है। उसके बाद अब आपको क्या करना है कि अपने फ़ोन में सेटिंग्स को ढूंढ लेना है। ढूंढने के बाद अब आपको अपने फ़ोन में सेटिंग्स को ओपन करना है। ओपन करने के बाद आपको ऊपर की ओर स्क्रॉल करना है। स्क्रॉल करने के बाद अगर आपके फ़ोन में ऐप्स, ऐप लिस्ट, ऐप मैनेजमेंट में से कोई भी ऑप्शन दिख रहा है तो आपको उस पर क्लिक करना है। तो हमारे फ़ोन में ऐप्स दिया गया है, तो चलिए ऐप्स पे क्लिक करते हैं। क्लिक करने के बाद आपको नीचे में एक मैनेज ऐप्स का ऑप्शन मिलेगा। अब आपको यहाँ पे क्लिक करना है और ऊपर की ओर स्क्रॉल करना है। स्क्रॉल करने के बाद इसमें आपको व्हाट्सएप को ढूंढ लेना है। ढूंढने के बाद आपको व्हाट्सएप पे क्लिक करना है। उसके बाद आपको क्या करना है कि ऊपर की ओर स्क्रॉल करना है और यहाँ पर आपको एक नोटिफिकेशंस का ऑप्शन मिलेगा। अब आपको यहाँ पे क्लिक करना है। अगर आपके फ़ोन में यहाँ से नोटिफिकेशन ऑफ है तो यहाँ से आपको ऑन कर देना है। अगर यहाँ से आपका नोटिफिकेशन ऑफ रहेगा तो कोई भी व्हाट्सएप पे मैसेज आएगा या नोटिफिकेशन आएगा तो आपको नहीं पता चलेगा। तो यहाँ से आपको ऑन कर लेना है। उसके बाद नीचे में जो भी नोटिफिकेशन का सेटिंग है सभी को आपको चेक कर लेना है कि आपके फ़ोन में ऑन है कि नहीं। अब यहाँ से क्या होगा कि अगर आपके व्हाट्सएप पे कोई भी मैसेज आएगा, नोटिफिकेशन आएगा तो उसका साउंड पता चलेगा। तो इस तरह से आप व्हाट्सएप नोटिफिकेशन का साउंड प्रॉब्लम ठीक कर सकते हैं। धन्यवाद।